तो दोस्तों सुबह चींची की आवाज करती हुई खिड़की से झांकती हुई ये गौरैया चिड़िया आज के समय में कहीं गायब सी हो गई है। जो हमें सुबह सुबह रोजाना दिखा करती थी आज वो नहीं दिखती। चलिए जानते हैं इसके पीछे कारण क्या है। तो दोस्तों गौरैया चिड़िया की घटती आबादी के पीछे मोबाइल कंपनी के जो बड़े बड़े टावर है उनसे निकलने वाले रेडिएशन का हाथ है। क्योंकि आमतौर पर 12 से 15 दिन तक गौरैया अपने अंडे को सेती है, फिर उसके अंदर से बच्चा निकलता है। लेकिन रेडिएशन की वजह से गौरैया अपने अंडे को 30 दिनों तक सेती है तो भी उसमें से बच्चा नहीं निकलता, जिसकी वजह से गौरैया चिड़िया की आबादी बहुत तेजी से कम हो चुकी है। इसीलिए आज के समय पे हमें आसमान में बहुत ही कम पक्षी दिखाई देते हैं और छोटे छोटे पक्षी तो गायब हो गए एक तरह से।